जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमजद मलिक। एक ख़ूबसूरत सी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। ये जनाब ख़ूबसूरत शौक मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें शीप फार्मिंग और गोट फार्मिंग बहुत ज़बरदस्त। इसमें कुछ पठोरे बहुत अच्छे हैं, बकरियाँ भी अच्छी हैं। और इसमें जो क्वालिटी वाइज भेड़ें हैं स्पेशली मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ जी। और इस बच्चे से बात भी करते हैं, ठीक है। और अच्छा छोटू, ये केड़ा इलाका है? फुलाड़ी, तलगांगना इलाका फुलाड़ी। अच्छा, इन जड़ी तुसा बिड्डा रखी हुई आन, इन बिड्डा इन अगर कोई बंदा तो सको दुम्बे बच्चे शच्चे मिल वैसन अगर कोई गिने ता? अच्छा, इन कुर्बानी ते ले बच्चे ने। सही सही सही। ते इन बकरियां में आप रखी हुई ने? अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त रोटी कमा के नहीं जो खामनी जी, ज़बरदस्त। ये जड़ी हुन बकरियां मोड़ो आना, ओ गड्डी आवे सी कोई हुन बकरियां मोड़ो, मेन रोड है बड़ा फास्ट। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। और कर गए बहुत फास्ट रोड है जी। ये जड़ा ना तरहदा मैं असल च गया हूँ जी अगला एरिया पिछनंद, तो पिछनंद तो वापसी ते इन मैं जनाब जानवर इन्होंने वेखे तो मैं आख्या यार इन साढ़े इलाके ने और बड़ा खूबसूरत स्पैशल मैं सो इन्होंने बिड्डा वेख्या ना जी। इन्होंने नंबर घिसा इंशाल्लाह तो वह तो सुना इन्होंने कोई हो सुना सैटिंग शैटिंग भी बन वजे। इन कितनी बेडां तो सको? बाकी दुम्बे हैं। अच्छा सही सही सही, इन सारे दुम्बे ने जी। करना है जी बिल्कुल, इन्हें हिसाब किताब करना है। कॉन्टैक्ट नंबर गिने तो बा जनाब तुम इन्होंने रबता करे जी। माशाल्लाह ज़बरदस्त। ए भेडे जी, ए भी भेड़ माशाल्लाह। तो ए इन्हों को पठोरे ए पठ वेखो माशाल्लाह हैं। हाँ मैं दसो ना भाईजान, यही पठोरी तक होना निकी जी हैं। अच्छा, इन बकरियां कथों बनवा के केड़े बकरे को? नहीं इन्होंने जड़े नहीं इन्होंने जी निक्के निक्के पठोरियां बतनियां चीनियां इन तुसा मतलब केड़े बकरे को बनवाइया? घर बकरा खड़ा वा? अच्छा सही सही, इन्हों को घर बकरा खड़ा जी। तो ए ना शो। अच्छा बच्चे गल सुन, नाम की तुसा ना? शाहजेब हसन। शाहजेब हसन पुत्र तू अपना रबता नंबर देना, मैं सो थोड़ा डिस्टर्ब किया। कॉन्टैक्ट नंबर की है? 0368 21 11 984। इस पर व्हाट्सएप बना वा? ठीक है, ज़बरदस्त हो गया जी। इस पर तुम रबता करो जी। इन्हों को दुम्बे हैं दे सन, इन्हें कुर्बानी दे देने तो उस तो पहले अगर अच्छे सेल हो गए तो इन्हें कोई मसला इन सेल कर दे सन दुम्बे। तुम ना रबता करो। और इन्हों को तकरीबन इस टाइम 8 तो 10 दुम्बे खड़े ने और कुछ बकरियां ने, 2-3 इन्हों को भेड़ा जनाब। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर करना जनाब। साड़ा मकसद है कि किसी जगह पर भी कोई अच्छा जानवर नज़र आवे स्पेशली असा जनाब असी उसने वीडियो बनाने। साड़ी कोशिश होनी कि साड़ी वीडियो तो जनाब किसी दोस्त फ़ायदा हो जी। तलगांगना इलाका जी वेखो ना, मेन रोड तो मैं गए हूँ टमन लेटी और पिछरान, ये मेरा विजिट आया जी आज। तो इस इलाके जो मैं वापसी थे इन बड़े खूबसूरत जानवर नज़र आए तो मैं क्या चलो जी ना गल करने। बहुत शुक्रिया जी।